नमस्कार दोस्तों। आज भाई एक ऐसे जीवनदायी पौधे की बात करेंगे हम, जो भाई इतने कांटे होते हुए भी फिर भी भाई जीवन दान देता है। ये जीवन देता है हर किसी को। प्रकृति ने हमारे लिए बहुत कुछ उगाया है। बहुत ढूंढने के बाद आज ये पौधा मिला है हमें। बहुत ही पता नहीं कहाँ कहाँ भटके है। देख लीजिए, इसका नाम कटेरी, कटेली, भटकैया, आपके यहाँ इसे क्या बोलते हैं कमेंट में बताना भाई। ये बुखार, दांत दर्द, गर्भावस्था, जिन महिलाओं को गर्भावस्था हो जाती है उनके लिए बहुत काम का चीज़ है ये। जब इसका नाम जीवनदायी पड़ा है। ये दो प्रकार की होती है, एक सफ़ेद फूलों वाली, एक नीले फूलों वाली। देखो, ये नीले फूलों वाली है, एक सफ़ेद फूलों वाली आती है। इसे इसके जो फल होते हैं, जैसे अपने शिवलिंग के पौधे के फल होते हैं, ऐसे ही इसके फल होते हैं। इसके नीले फूल है और कांटे देखो, हर पत्ते पे कांटे, पत्ते के जगह जगह देखो, पूरे पत्ते पे, आगे पीछे हर जगह, टहनी पे भी कांटे हैं इसके। देखो, आप कहीं भी हाथ नहीं लगा सकते, कांटा लग जाता है। देख लो, पहचान लो। बुखार में कैसे काम करता है भाई। आपको कटेरी की जड़ लेनी है, इस पौधे की जड़ लेनी है, और जड़ लेने के बाद गिलोय की लेनी है, गिलोय की डंडी लेनी है, बराबर समान मात्रा में। जिसको हड्डियों में बुखार है या बहुत दिन से बुखार नहीं उतर रहा है, तो भाई इन दोनों को बराबर मात्रा में लेके और एक गिलास पानी में डाल के पकाइए अच्छी तरह। जब ये आधा गिलास रह जाए तो इसे पी लीजिए, तो आपकी 2 दिन में ही हड्डियों का बुखार बिल्कुल ठीक हो जाएगा। ये किन किन उसमें काम करती है भाई। जो बिगड़ा हुआ बुखार है उसमें भी ये काम करती है, जुकाम खांसी में ये काम करती है, अस्थमा में ये काम करती है, बवासीर, जिसको बवासीर हो गई है उसमें भी काम करती है, स्तनों का ढीलापन हो गया है उसमें भी काम करती है, और जो जिसको भाई गर्भपात हो जाता है उसमें भी काम करता है। ये बहुत काम की चीज़ है भाई। ये भाई कटेरी की जड़, बलामूल, गुड़, इन सबको समान मात्रा में लेके और भाई इनको 100 मिलीलीटर पानी में उबाल कर पीने से जो मलमूत्र है जो आपका रुक जाता है वो साफ़ हो जाता है, और ज्वर जो बुखार है वो ख़त्म हो जाता है। गर्भधारण में भाई इसकी सफ़ेद, ये तो नीले फूलों वाली है, आपको सफ़ेद फूलों वाले कटेरी की जड़ लेके आनी है, और ला के जिसको भी भाई वो उसकी इच्छा है, संतान की इच्छा है, आपको कंवारी कन्या के हाथ से पिसवा के और चैत्र स्नान के बाद उसको 1 चम्मच गाय के दूध के साथ दे दें तो गर्भधारण हो जाएगा भाई। जिन लेडीज़ों के, औरतों के स्तन ढीले हो जाते हैं और उन्हें बहुत शर्मिंदगी महसूस होती है, तो भाई कटेरी की जड़, इसकी जड़ और अनार की जड़, इन दोनों का पीसकर लेप बनाएं और स्तनों पे लगाएं। कुछ दिन में ही आपके स्तन इतने टाइट हो जाएंगे कि बस पूछो मत, कि बुढ़ापे में भी जवानी आ जाएगी। पथरी में भी भाई ये बहुत काम की चीज़ है। जिसको भाई पथरी हो गई है, कोई भी पथरी हो गई है, कैसी भी पथरी हो गई है, तो आपको इस कटेरी का चूर्ण बना के सुबह शाम पानी के साथ लेंगे तो आपकी पथरी जल्दी निकल जाएगी।
सर के दर्द में भाई, जिसको सर दर्द नहीं जा रहा है बहुत दिनों से, आपको करना क्या है, इसकी जड़ लेनी है और गोरखू, इन दोनों का चूर्ण बना के आपको लाल चावल आते हैं उसके पानी में इसका सेवन करना है। तो आपका कितना भी पुराना दर्द हो, सर का या पसलियों का दर्द हो, बुखार में दर्द होने लगता है, उसका वो सब जड़ से ख़त्म हो जाता है भाई। जिनको भाई मिर्गी का दौरा पड़ता है या आँखों में धुंधलापन आता है, तो भाई उनके लिए इसकी जड़, जो कटेरी की जड़ है, इसको पीस कर पाउडर बना के और नींबू के रस में घिस के आँखों में लगाने से आपके मिर्गी का दौरा ख़त्म हो जाएगा और जो धुंधलापन आता है आँखों में वो भी ख़त्म हो जाएगा भाई। अगर किसी के दांत में दर्द है, बहुत दिनों से परेशान है, दांत डॉक्टर कह देता है वह दांत उखड़वाना है, तो भाई उखड़वाए नहीं। आपको करना क्या है, इसके जो फल होते हैं उसके बीज निकाल के और उसका धुआं अंदर लेने से आपके दांत का दर्द, जो कीड़ा लगा हुआ है, वो भी बाहर हो जाएगा और दांत दर्द ख़त्म हो जाएगा भाई। इसकी जो पत्ते हैं, इनका 1 गिलास पानी में काढ़ा बनाकर और उनसे कुल्ला करने से भी आपके जो जड़ दांत है उनमें दर्द है उसमें भी बहुत फ़ायदा करता है। सबसे बड़ी बात, महत्वपूर्ण, जिसको भी भाई खांसी है, भाई खांसी से परेशान है, एलोपैथिक दवाई खा के परेशान है, फिर भी आराम नहीं लग रहा है, तो आपको करना क्या है, इसके जो ये फूल है आपको ये लाने हैं और इनको तोड़ के चूर्ण बनाना है और 1 ग्राम चूर्ण में शहद मिला के, और जिसको भी खांसी है, बच्चे को है, बड़े को है, उसमें शहद मिला के चटाने से खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। और ऐसा नहीं कर सकते तो इसके पत्ते लेके और छोटी पीपली, उसका दोनों का 1 गिलास पानी में उबाले, काढ़ा बनाए और उसे पी ले, तो उससे भी खांसी ठीक हो जाती है। पर सबसे आसान यही है कि भाई पत्तों का, इसके फूलों का इस्तेमाल करें भाई, इससे बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। जिसको भाई दमा हो गया है, छाती में कफ जम गया है, बलगम जम गया है, बहुत परेशान है, उनको भाई इसकी जड़ यानी कि पूरा पौधा लेना है, पंचांग उखाड़ के और काढ़ा बना के पीने से 2 दिन में ही आपका जो छाती में कफ जमा हुआ है, दर्द होता है, खांसते पसलियों में दर्द होने लगता है दम इसकी वजह से, तो भाई वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा, 2 दिनों में ही असर दिख जाएगा आपको। जुखाम नज़ले में भाई, बदलते मौसम में भाई हर किसी को जुखाम नज़ला हो ही जाता है, कोई भी हो, चाहे हम ही क्यों ना हो, हमें भी हो जाता है, तो भाई हम भी इसी का प्रयोग करते हैं। आपको करना क्या है, इसके फल लेना है और फल लेके 1 गिलास पानी में डाल के इसका काढ़ा बनाना है। काढ़ा बनाने के बाद वो पी लेना है, तो आपका जो जुखाम है वो 1 दिन में ठीक हो जाएगा। जिनको भाई उल्टी दस्त हो जाता है, तो भाई उनको इसकी जड़, कटेली की जड़ लेनी है और उसको पीस लेना है बारीक बना के, और शहद के साथ उसे लेने से जो आपके उल्टी दस्त है वो बंद हो जाते हैं भाई तुरंत ही। अगर किसी को पेशाब की रुकावट है, पेशाब में कोई दिक्कत है, तो भाई आपको कटेली के रस को 20 मिलीग्राम लेके और लस्सी में मिला के पीने से आपके जो मूत्र रोग है, कोई भी पेशाब रोग है, वो तुरंत ख़त्म हो जाएगा।
जिसको भाई दाद खाज खुजली हो तो इस कटेली के फल का रस निकाल के आपको सरसों के तेल में मिला के लगाने से दाद खाज खुजली वो जड़ से ख़त्म हो जाती है भाई। चर्म रोग में भी भाई ये बहुत अच्छा काम करती है। चर्म रोग में इसका रस निकाल के पूरे पौधे का और सरसों के तेल में लगाने से घोल के मिला के उसके चर्म रोग पे लगाने से चर्म जहाँ पे चर्म लग हुआ है वहाँ पे लगाने से चर्म रोग बिल्कुल ठीक हो जाता है। भाई हमारी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। जिनको भाई ये परेशानी है 8 बीमारियों के बताए हमने, 8 बीमारियों में जिसको भी परेशानी है उसको फ़ायदा मिले भाई इस चीज़ से। और भाई इसका वो पंसारी की दुकान पे भी मिल जाएगा इसका पूरा सिस्टम। जो आपको कहीं नहीं मिल रहा है तो पंसारी की दुकान से जाके ले आए, उससे वहाँ से ला के इस्तेमाल कर सकते हैं आप इसे। भाई हमारी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, पसंद आए तो लाइक कीजिए, पेज को फॉलो कीजिए, यूट्यूब पे देख रहे सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन का बटन दबाइए। धन्यवाद।